Good morning, students. Today we are going to study subject English. Today's date 29/7/21. Sound of AM or AN. AM, AN. AM साउंड वर्ड में क्या होता है कि जो AM है वो लास्ट में आता है, ठीक है। जैसे कि DAM, डैम। HAM, हम। JAM, जैम। RAM, रम। SAM, सैम। साउंड ऑफ AN. BAN, बन। CAN, कैन। FAN, फैन। PAN, पैन। VAN, वैन। ये क्या है हमारे साउंड ऑफ AM और AN। होमवर्क में भी सेम एज हमें साउंड ऑफ AM और AN ही करने हैं एंड लर्न भी करना है। ओके, थैंक यू।